हाय, हाउ आर यू? फाइन। ओके। एक्चुअली बच्चों, पहले हमने ए फॉर एप्पल और बी फॉर बॉल के बारे में पढ़ा था। मैंने आपको बताया था ए फॉर एप्पल समथिंग ए फॉर एप्पल नहीं होता है। ए फॉर एप्पल से काफ़ी वर्ड्स होते हैं। इसी तरीके से आज हम बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट एंड डी फॉर डॉग नहीं पढ़ेंगे, लेकिन बट हाँ, सी फॉर कैट और डी फॉर डॉग जरूर पढ़ेंगे। उससे भी हम इसी तरीके से बताएंगे बेटा कि सी फॉर कैट कैसे बनता है और डी फॉर डॉग कैसे बनता है। ठीक है। और डी फॉर डॉग से क्या क्या होता है, सी फॉर कैट से क्या क्या होता है। उस दिन हमने बहुत सारी चीज़ें आपको बताई थी कि सी फॉर कैट क्या होता है और डी फॉर डॉग क्या होता है। आज वैसे ही हम कुछ चीज़ें और बताने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर्स है। अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। ओके बच्चों, तो मैं स्टार्ट करती हूँ। आप रेडी हो? ओके। एंड सी फॉर, सबने सुना होगा सी फॉर कैट्स होती है। यह हमारा पेट एनिमल्स होता है, सी फॉर कैट्स। ये देखो कैसी कैट्स है। अच्छा, आपको कैसी लगी कैट्स और कैट्स आपको कैसी लगती है, तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। ओके बच्चों, ये हमारा पेट एनिमल्स है। कैट्स बहुत पसंद आती है बच्चों को, बहुत अच्छी भी लगती है। और ये पता है दूध भी पीती है। आपको भी दूध पीना चाहिए, स्ट्रॉन्ग बनती है बॉडी। ओके। एंड उसके बाद आता है हमारा सी फॉर क्रो। क्रो आपने देखा था, मैंने आपको कुछ दिन पहले एक थ्रस्टी क्रो की स्टोरी सुनाई थी, राइट? आपको मालूम है बच्चों, ये वही क्रो है। ओके। आप क्रो के बारे में पढ़िए। ये एक हमारा पक्षी है, इसके बारे में हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए, ज़रूर देखना भी चाहिए। ये ब्लैक कलर का होता है। कैसा होता है? ब्लैक कलर का। ओके। एंड सी फॉर क्लाउड्स। सी फॉर क्लाउड्स, आजकल तो रेनी सीजन चल रहा है, हर जगह क्लाउड्स है, हर जगह क्लाउड्स है। क्लाउड्स तो सबको पसंद होता है, राइट? स्काई ब्लू भी होता है, वाइट भी होता है, और कभी कभी तो वो ग्रे भी हो जाता है। आपको मालूम है बच्चों? तो ये क्या है? सी फॉर क्लाउड्स। उसके बाद आता है सी फॉर काउ। ये सबका एनिमल्स इज फेवरेट एनिमल्स। ओके, ये सबको पसंद है। सी फॉर काउ, सी फॉर काउ, सी फॉर काउ होता है। आपको पसंद है? ओके। ये हमारी एक गाय होती है जिसका दूध बच्चों के लिए बहुत हेल्दी होता है। मैं आज भी कह रही हूँ, अगर हमें बीमारियों से बचना है तो दूध पीना बहुत ज़रूरी है। तो काऊ हमारी माता है और ये सबको भाती है। ओके। इसके बाद हमारे पास आता है डी फॉर डॉग। मैंने आपको बोला था ना कि मैं सी फॉर कैट और डी फॉर डॉग के बारे में बताऊंगी। अब हम बताएंगे आपको डी फॉर डॉग के बारे में। तो डी फॉर डॉग। अच्छा, डॉग किस किस को पसंद है? डॉग के बेबीज़ भी बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत क्वीट से लगते हैं। मैंने भी डॉगी कैसा बनाया, आप प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइए। ओके। और अपने घर पे भी ट्राई कीजिए, मुझे डॉगी के बारे में ज़रूर बताना आपको मेरा डॉगी कैसा लगा। ओके, अच्छा लगा ना? चलिए, डी फॉर डॉग ये भी पेट एनिमल्स होता है। बहुत लोग अपने घर में उसे पालना पसंद करते हैं, लेकिन थोड़ा बच्चों से दूर रखना चाहिए, क्योंकि ये आज के मौसम में जो कोरोना वायरस की बीमारी चल रही है, उसके हालात में तो ये मुझे नहीं लगता कि बच्चों से सेफ़ है। बच्चों से दूर ही रखना चाहिए। तो ये लेकिन बच्चों को बहुत पसंद है। तो डी फॉर डॉग। ओके। और डी फॉर डोरेमी। ये एक करेक्टर है, कार्टून करेक्टर। ये डोरेमोन आता है, डोरेमी की सिस्टर है। तो आपको ये पसंद है डोरेमी? अच्छा, आपको किस किस को पसंद है मुझे ज़रूर बताइए। ओके। एंड देन ये इसका भाई है डोरेमोन। डोरेमोन इज ब्रदर एंड सिस्टर। ये दोनों ब्रदर एंड सिस्टर हैं। बहुत झगड़ा भी करते हैं, लेकिन एक दूसरे से प्यार भी बहुत करते हैं। ऑफ कोर्स ये तो एक कार्टून करेक्टर है, लेकिन अगर घर में सिस्टर ब्रदर होते हैं तो ऑफ कोर्स ज़रूर सबको प्यार करते हैं। ये है डक, एक क्वीट सी प्यारी सी डक। ये किस किस को पसंद है? अगर जिसको भी पसंद है मुझे ज़रूर बताइए। ओके। डक हमेशा वाइट या येलो कलर की भी होती है। अब मैंने आपको आज आई होप बहुत सारी चीज़ें बताई। सी फॉर कैट के बारे में बताया। सब लोग अभी तक सोचते थे सी फॉर कैट और डी फॉर डॉग होता है, बच्चे यहीं तक पढ़ के छोड़ देते थे, लेकिन ये नहीं है। सी फॉर कैट के बारे में भी बहुत कुछ होता है जो मैंने आज आपको बताया। डी फॉर डॉग के बारे में भी बहुत कुछ होता है, मैंने आपको बताया। डी फॉर डॉग इज़ वेरी इजी वे एंड सी फॉर कैट भी इजी वेरी वे अल्फ़ाबेट्स। एंड ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल। अगर उसका रिकैप देखना है तो मेरी नेक्स्ट वीडियो देखना, उसमें आपको ज़रूर मिलेगा। आई होप बच्चों आपको आज समझ में आया आज के चैप्टर्स क्या था। चलिए मैं एक बार आपको फिर से रिकैप कर देती हूँ और बोर्ड पे दिखा देती हूँ कि और क्या क्या होता है। ठीक है बच्चों, ये देखिए, ये हमारी क्या है? सी फॉर काउ। मैंने आपको बताया था ना, काउ मिल्क देती है। काउ का जो मिल्क होता है इज़ वेरी हेल्दी, बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये है क्रो, थ्रस्टी क्रो की स्टोरी सुनाई थी, वही क्रो। चलिए ये भी हम यहाँ लगा देते हैं। ओके। एंड उसके बाद आ गया क्लाउड्स। हमने एक रेनी सीजन की स्टोरी डाली थी, थोड़ा टाइम हो गया, आपको याद भी होगी।
उसमें हमने क्लाउड्स बनाए थे, उसमें हमने ग्रे क्लाउड्स बनाए थे, वाइट भी था, स्काई ब्लू था, बहुत सारे क्लाउड्स थे। तो क्लाउड्स स्काई ब्लू भी होता है, ओके। एंड सी फॉर क्लाउड। उसके बाद आती है हमारी सी फॉर कैट। ये किस किस को पसंद है सी फॉर कैट, बताइए। अगर अच्छा चलिए, आप नहीं बता सकते अभी मत बताइए, लेकिन मुझे ज़रूर बताइए। मैं क्लास में जब टेस्ट लूँगी तो ज़रूर पूछूंगी सी फॉर क्या क्या होता है, ओके। इसीलिए अपनी मम्मा के साथ बैठ के लर्न जरूर करना, ओके बच्चों। अब हम आते हैं डी फॉर डॉग। डी फॉर डॉग मैंने आपको बोला था कि डी फॉर डॉग नहीं होता है, डी फॉर से भी हमारी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जैसे डी फॉर डक, प्यारी सी डक, ये देखिए डी फॉर डक, कैसी लगी ज़रूर बताइए, ओके बच्चों। फिर मैं आपको एक्टिविटी और आर्ट एंड क्राफ्ट में यही बना कर दूँगी। ये है डोरेमी, डोरेमोन की सिस्टर। ये तो सबको पता होगा, आई होप, मुझे पता है पक्का सबको पता होगा, क्योंकि ये सारा कार्टून ना बच्चों को बहुत फेवरेट हो और सब देखते भी हैं। ये है डोरेमोन, डोरेमी की ब्रदर, ठीक है। तो ये हमारा ब्रदर। इसके बाद आता है हमारा डॉग, पप्पी। ये बहुत क्यूट सा पप्पी है, कैसा लगा जरूर बताइए, ओके। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ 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 मुझे ज़रूर बताइए। डी फॉर डॉगी। प्लीज़ किड्स, मैं आपको रिकैप एक बार बता देती हूँ क्या क्या होता है। सी फॉर काउ, सी फॉर क्रो, सी फॉर क्लाउड्स और सी फॉर कैट। अभी तक सबको ये पता था कि सी फॉर कैट होती है, लेकिन सबको नहीं पता था कि सी फॉर काउ भी होता है, सी फॉर क्लाउड्स भी होती है, सी फॉर क्रो भी होता है। आज इसी तरीके से मैंने डी फॉर डॉग भी बताया, तो उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। डी फॉर डक, डी फॉर डोरेमी, डी फॉर डोरेमोन और डी फॉर डॉग। अच्छा, डोरेमोन और डोरेमी हमने क्यों लिया? इसलिए क्योंकि ये कार्टून कैरेक्टर है, इसीलिए हमने लिया। तो आई होप, मैं बताना चाहूँगी कि इसे आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको एक बार बताऊँ कि डी फॉर डॉग और सी फॉर कैट कैसे बनता है, ठीक है। ये देखिए, आज हम ये चला के आपको बताएंगे सी फॉर कैट कैसे फिल किया जाता है। देखिए, बिल्कुल इजी। आप हाफ बना के हम सी बना सकते हैं। एंड इसमें कलर फिल करेंगे। सी फॉर कलर इन फिल इज रेड कलर, ओके। सॉरी, देखिए ये हमारा क्या बन गया, सी फॉर कैट। सी फॉर कैट। अब देखिए इसके बाद आता है डी फॉर डॉग। सी, डी, यस, एंड हाफ सर्कल। ये हमारा हो गया डी फॉर डॉग। क्या हो गया? डी फॉर डॉग, ओके। अब हम इसमें कलर फिल करेंगे। डी फॉर डॉग में ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन, यस, लाइट ग्रीन कलर। लाइट ग्रीन कलर, चलिए। D for dog, D for duck, D for डोरेमोन, D for ड्रैगन भी होता है, ओके। ओके, एंड आज मैंने आपको बताया सी फॉर कैट और डी फॉर डॉग। डी फॉर डॉक्टर भी होते हैं। इस कोरोना वायरस में अभी हाल फिलहाल हमारे डॉक्टर्स भगवान का रूप लेकर हॉस्पिटल में बैठे हुए हैं। आई होप हम सब उनके लिए प्रार्थना करें कि वो ठीक रहेंगे, तभी हम ठीक रहेंगे। तो आज मैंने आपको बताया ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल मैंने नेक्स्ट वीडियो में डाला था। आज मैं डाल रही हूँ सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग। आई होप मेरे सारे बच्चों को पसंद आया होगा। और मैं आज चाइल्ड या चिल्ड्रन किड्स से यही कहना चाहती हूँ कि बच्चों प्लीज़, अगर आपको समझ में नहीं आया तो इस वीडियो को बार बार रिकैप करके प्लीज़ ज़रूर देखना। अगर आपको नहीं समझ में आए तो आप मुझे प्लीज़ कॉल करके फिर से पूछना। जो भी समझ में नहीं आया तो हमारा और भी स्टाफ है और भी टीचर्स लगे हुए, तो आप उनसे पूछिए, बार बार पूछिए, ओके। एंड देन मैं इस स्टोरी को यहीं ख़त्म कर रही हूँ। अगर कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आती है और इसके बारे में और पेरेंट्स को इसी चीज़ में अनुभव लेना है, एक्सपीरियंस लेना है कि इस बच्चे को कैसे पढ़ाना है, कैसे समझाना है। छोटे बच्चों को समझाना बहुत मुश्किल होता है, तो आप प्लीज़ मुझसे पूछ सकते हैं। मैं उनके बारे में हो सकता है एडवाइस देने की पूरी कोशिश करूँगी। थैंक यू सो मच, बाय बाय बच्चों।